आप सबका राजलक्ष्मी योग केंद्र में स्वागत है। आज हम बात करेंगे थायराइड, पैराथायराइड, टॉन्सिल, खांसी, खराटे, इन सब के लिए रामबाण इलाज के रूप में हम प्राणायाम करने जा रहे हैं और उस प्राणायाम का नाम है उज्जयी प्राणायाम। उज्जयी प्राणायाम करके आप इन सभी बीमारियों से हमेशा के लिए दूर हो सकते हैं। बस करना यह है कि आप रोज़ सुबह शाम जब भी समय मिले आप 15 सेकंड के लिए 3 राउंड करें और 45 सेकंड के लिए करके और आप इन समस्याओं से दूर हो सकते हैं। कैसे करेंगे आइए हम जान लेते हैं। गले में घर्षण की आवाज़, गूं गूं की आवाज़, जैसे गले के अंदर कोई चीज़ अटक गई है, फंस गई है, कुछ इस तरह से। इस तरह से आपको 15 बार करना है। 15 बार करके 3 राउंड इसके आप कर सकते हैं। जब शुरुआत में करेंगे तो आपको खांसी आएगी, उससे घबराए नहीं। आप शुरू में खांस लें, जो भी कफ निकलता है उसको निकाल दें और ये 45 सेकंड की 3 बार क्रिया करके आप थायराइड से दूर हो सकते हैं। थायराइड की 3-4 महीने में आप गोली छोड़ सकते हैं। सालों भर से आप थायराइड के लिए गोली खाते हैं। पैराथायराइड है, टॉन्सिल है, गले में हमारे टॉन्सिल होते हैं, वो उसमें सूजन आ जाती है, उन सब को दूर करने के लिए। और खांसी के लिए तो ये रामबाण है। तो अब सर्दियों का मौसम है, अपने सेहत का ध्यान रखें, खांसी हो ही नहीं, इसके लिए हम पहले से ही ये प्राणायाम शुरू कर दें। धन्यवाद।